जंगल में एक बड़ा और दयालु हाथी रहता था। एक दिन एक चतुर लोमड़ी ने सोचा कि हाथी को बेवकूफ बनाकर उसका खाना ले लिया जाए। लोमड़ी बोली, हाथी भैया, नदी के पास बहुत मीठे फल हैं। हाथी उसकी बात मान गया और उसके साथ चल पड़ा। रास्ते में हाथी ने देखा कि लोमड़ी खुद ही फल छुपा रही थी। हाथी समझ गया कि लोमड़ी झूठ बोल रही है। हाथी मुस्कुराकर बोला, सच बोलना ही सबसे बड़ी ताकत है। लोमड़ी शर्मिंदा हो गई और उसने माफी मांगी। सीख, हमें हमेशा सच बोलना